आमदनी बढ़ी, कर्ज लेना आसान हुआ और जगह जगह इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स की दुकानें खुल गईं, तो फिर कंज्यूमर ड्यूरेबल्स यानी टीवी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, एयर कंडीशनर समेत तमाम इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स की बिक्री ने ऐसी रफ्तार पकड़ी कि दुनिया भर में भारत कंज्यूमर ड्यूरेबल्स के बड़े बाजार के तौर पर स्थापित हो गया। भारत में इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स का बाजार सालाना 15% की दर से बढ़ रहा है। 2020 तक भारत का कंज्यूमर ड्यूरेबल्स मार्केट 20 अरब डॉलर का होने का अनुमान है। 2025 तक भारत दुनिया का 5वां सबसे बड़ा कंज्यूमर ड्यूरेबल्स मार्केट होगा। टीवी के मामले में तो भारत पहले ही दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा बाजार बन चुका है। दरअसल इस तेजी की वजह है ग्रामीण इलाकों में बिजली की बढ़ती पहुंच, जिसकी वजह से वहां के लोग भी अब फ्रिज, एसी, वॉशिंग मशीन को खरीदने में दिलचस्पी दिखा रहे हैं। हालांकि इसके बावजूद ग्रामीण इलाकों की इस बाजार में भागीदारी महज 33% है और यहाँ पर विस्तार की अपार संभावनाएं मौजूद हैं। शहरी इलाके अभी भी कंज्यूमर ड्यूरेबल्स मार्केट के सबसे बड़े उपभोक्ता हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक एलीट और प्रभावशाली लोगों की संयुक्त जमात कंज्यूमर ड्यूरेबल्स के कुल बिक्री में 40% पर काबिज हो जाएगी। शहरी अमीरों की तादाद करीब 33% के हिसाब से इस बाजार के ग्राहकों में शुमार होगी। बीते 3 वर्षों में ऑनलाइन सेल्स की वजह से देश भर में इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स की बिक्री में तेजी देखने को मिली है। दिग्गज ई कॉमर्स कंपनियों की बम्पर सेल ने भी कंज्यूमर ड्यूरेबल्स की बिक्री में जोरदार बढ़ोतरी की है। नेक्स्ट जेन ग्राहकों को लुभाने के लिए अब कंपनियां नई रणनीति के साथ काम कर रही हैं। इंटरनेट की वजह से ग्राहकों की एकदम नई जमात तैयार है जो किसी भी पारंपरिक उपकरण में यकीन नहीं रखती। अक्सर कई युवा तो एकदम वो डिवाइस चाहते हैं जो किसी दूसरे के पास ना हो। ऐसे ग्राहकों के लिए कंपनियां वायरलेस उपकरण डिजाइन कर रही हैं, जिससे टीवी से लेकर एलईडी तक सभी कुछ रिमोट से ऑपरेट किया जा सके। डिजिटल क्रांति के इस दौर में कम बिजली खाने वाले, कम सर्विस की जरूरत वाले उपकरणों की डिमांड को देखते हुए कंपनियां इन्हीं पर फोकस कर रही हैं। आने वाले दिनों में बाजार में वही स्टोर टिक पाएंगे जो लोगों को डिवाइस का निजी अनुभव दे सकेंगे, वरना सब कुछ ऑनलाइन सेल्स पर ट्रांसफर हो जाएगा। आमदनी में बढ़ोतरी कंज्यूमर ड्यूरेबल्स की बिक्री में इजाफे की सबसे बड़ी वजह है। इसके साथ ही ग्रामीण क्षेत्रों में बढ़ती इनकम, तेजी से बढ़ते शहरीकरण और लाइफस्टाइल में बदलाव इस सेक्टर की तरक्की में शानदार भूमिका निभा रहे हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, आज तक।